दोस्तों देखिए ये कि 32 इंच का लोकल एलईडी है और मैं एक बार आपको इसके में एक फ़ॉल्ट दिखा देता हूँ क्या है। ये हमारे पास एक टेक्नीशियन ने भेजा है कि इसमें फ़ॉल्ट है कि इसमें साउंड नहीं आ रहा था। तो उन्होंने क्या किया, देखिए पहले उन्होंने ये एक्स्ट्रा 62-83 जो प्लेट आती है वो लगा दी। इससे क्या हुआ, एक्चुअली आवाज़ तो आ गई, साउंड तो आ गई, लेकिन इसमें कंट्रोल जो वॉल्यूम कंट्रोल तो वो काम नहीं कर रहा था। साथ में जो हमारा पेन ड्राइव का सेक्शन है, यूएसबी सेक्शन है, ये देखिए यहाँ पर जैसे हम पेन ड्राइव लगा के चला लेते हैं उसमें साउंड नहीं आया, क्योंकि उन्होंने ये जो ऑडियो उठाया है देखिए, ये कनेक्शन कर रखे सप्लाई का, यहाँ पर स्पीकर का कनेक्शन कर दिया, साथ में से ऑडियो उठाकर नीचे उन्होंने जहाँ पर हमने इनपुट दे रखा है सीधा AB सिग्नल है, जो ऑडियो सेक्शन है, जो ऑडियो सीधा इसमें दे नीचे से उन्होंने लगा के दे दिया। इससे क्या हो गया, ऑडियो डायरेक्ट हो गया, साउंड आ गया, लेकिन वो कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। और उन्होंने यहाँ से भी ट्राई किया, यहाँ से मैंने भी अभी जैसे मेरे पास आया मैंने भी ट्राई किया, कोई भी यहाँ पर साउंड हमको नहीं मिल रहा था। तो मैंने क्या किया, सीधा पहले वहाँ से कनेक्शन कट करके सीधा ही साउंड यहाँ पर मैंने चला के देखा एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है। तो यहाँ पर हल्का हल्का आवाज़ सुन रहा था, बिल्कुल मिनिमम, और आवाज़ फट रहा था, जैसे स्पीकर ख़राब होते हैं वैसे फट फट के आवाज़ हल्का हल्का सुनाई दे रहा था। तो मैंने क्या किया, इसको चेक किया, सप्लाई वगैरह सब कुछ ओके था। उसमें क्या था, जो ऑडियो थी मेन आईसी से ऑडियो जो हमारी इनपुट हो रही है, एक्सटर्नल जो ऑडियो इनपुट हो रही है, उसी की ऑडियो को जो कन्वर्ट करके ऑडियो सेक्शन में जो साउंड सिग्नल जाता है वो ड्रॉप आईसी कर रहा था। ये रहा, मैं इसको एक बार आपको इसका नंबर दिखा देता हूँ। जैसे ये रहा आईसी, इसका नंबर है RDA 3118118। ये आईसी इसमें लगा, इसमें देखने में कोई हीट ही नहीं था, सप्लाई बीच पे प्रॉपर 12 वोल्ट जा रहा था। तो मैंने जब इसको ओपन करके देखा, ओपन कर दिया, मुझे डाउट था कि आईसी ही ख़राब है, क्योंकि कुछ भी और कोई हमको सिग्नल नहीं मिला, और मेन आईसी मुझे नहीं लग रहा था कि ख़राब है। तो इसको चेक करने का एक ही तरीका था कि साउंड जो हमको यहाँ पर आएगी, ये आईसी ही साउंड नहीं दे रहा, या हो सकता है इस साउंड पे कोई ऑडियो सिग्नल नहीं आ रहा। तो मैंने आईसी को ओपन किया और इस प्लेट की मदद से मैंने ऑडियो सिग्नल चेक किया, तो तभी पता लगा कि ये आईसी ही ख़राब था, क्योंकि हमको जो मेन आईसी का ऑडियो इनपुट हो रहा है साउंड आईसी पे, इस PF पर हो रहा है। इस PF पर देखिए, इस PF पर ऑडियो आ रहा है बिल्कुल प्रॉपरली, वो कंट्रोल भी कर रहा है, सब कुछ वर्क कर रहा है, उसी के थ्रू USB सेक्शन का ऑडियो हमको सुनने को मिलेगा। तो मैं अभी क्या कर रहा हूँ, जैसे कि इसकी जगह में हम जो अदर प्लेट साउंड प्लेट अदर सर्किट मिलते हैं बाज़ार से, वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के होते हैं, मैं दिखा देते हैं एक बार, आप उसको भी लगा सकते हैं। ये देखिए, एक तो ये रहा, एक ये सर्किट है, देखिए साउंड सर्किट काफ़ी अच्छा है। ये 12 वोल्ट पे से लेकर 24 वोल्ट तक वर्क करता है। 8 वोल्ट मिनिमम और मैक्सिमम 24 वोल्ट तक इसको दे सकते हैं। देखिए, एक मिनट में क्लियर कर लेता पिक्चर। ये देखिए, ये अच्छा काफ़ी मैंने यूज़ किया है। और एक आता है 5 वोल्ट का, ये काफ़ी साउंड सर्किट अच्छा वर्क करता है। लेकिन क्या करना चाहिए, हम कई बार क्या करते हैं, काफ़ी बोर्ड जो डेड होते हैं, बन नहीं पाते, उनको हम रिप्लेस करते हैं। तो उनमें ऐसा ही आईसी लगा होता है, जैसे कि इसमें लगाया है 14 पिन 28 पिन का आईसी है साउंड। इस तरह जैसे हमारे पास ये ओल्ड बोर्ड पड़ा है, बोर्ड का नंबर में अलग अलग है, आप देख पा रहे, इसका नंबर है TP.RD 8503.PB 816, और इसका नंबर है TP.VST 59S.PB 801। और इसमें आईसी लगा है, ये देखिए पिन देखने में सेम है। और इसका नंबर मैं एक बार क्लिक करके एक बार दिखा देता आपको। ये है 0B6220 6220, इसका नंबर है। एक मिनट में क्लिक कर लेता हूँ, शायद इसका नंबर दिख जाए। ये देखिए नंबर दिख रहा है इसमें 0B6220VP। और क्या फ़र्क है इसमें, कुछ भी फ़र्क नहीं है। मेरा मानना ये है कि इसमें यदि पिनें सेम है, सर्किट देखने में सेम है, क्योंकि आउटपुट सेक्शन उधर वाली साइड है। थोड़ा सा सप्लाई को मिला लीजिए, सप्लाई इसके कितने नंबर पे आ रही है। तो यदि पिनें मिल रही है और सप्लाई का जो सेक्शन है वो बाद में चेक कर सकते हो, तो अच्छी बात है, नहीं कर सकते कोई बात नहीं, आप उसको डाल के देख लीजिए। मेरा तो मानना ये है कि ये आईसी डालकर हमारा एलईडी बन जाएगा। मैं एक बार इसको अभी डाल देता हूँ, दे देते हैं हमारा सेट बनता है नहीं बनता, आपको आगे डिटेल देते हैं। दोस्तों देखिए, मैंने यहाँ से आईसी को निकाल कर, ये देखिए, और मैंने इस पर आईसी लगा दिया है, और पुराना आईसी ये रहा। और देखिए अभी मैंने लगा दिया। अभी इसको एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा ये फॉल्ट है, अभी जो साउंड का था प्रॉब्लम था वो निकला नहीं निकला।
एक बार आपको चेक करा के अभी दिखाते हैं मैं इसको एक बार। ये देखिए स्टैंड बाय से रेडी आ गया। मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज एक बार कर लेता हूँ, फिर आपको दिखा देता हूँ एक बार। देखिए मैंने स्टैंड बाय से रिलीज कर लिया है और सिग्नल हमने ऑडियो वीडियो दे रखा है इसको। आज के दिन क्या देखिए है दोस्तों, इसका उल्टा। ये देखिए दोस्तों साउंड आप सुन पा रहे, साउंड आ चुका है। और वॉल्यूम कंट्रोल की बात करें, वॉल्यूम कंट्रोल अच्छे से करा, मैं एक बार आपको दिखा भी देता हूँ। ये देखिए साउंड कम हो गया, अभी मैं इसको बढ़ा के दिखा देता हूँ। चिट्ठी लिखने के लिए मुख्यमंत्री की इजाजत चाहिए। ये देखिए क्या साउंड कभी ऐसा हो सकता कम ज़्यादा हो रहा है, अप डाउन कर रहा है, मतलब कंट्रोल भी मुझे कर रहा दुख है। कभी नहीं सोचा था कि तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा वॉल्यूम हमारा कंट्रोल भी हुआ और साउंड अच्छे से वर्क भी कर रहा है। और जैसे मैंने इस वीडियो में डिटेल दिया, एक तो यदि ओल्ड बोर्ड में ऐसा आईसी लगा है, देखने में सेम है, तो उसका नंबर ज़्यादा मैटर नहीं करता। मैंने कई बार ऐसा देखा है कि वो नंबर चल जाता है, जैसे कि इसमें नंबर और है, मैंने दिखाया था अभी, इसमें नंबर और है। दूसरा कि उन्होंने साउंड प्लेट जो लगाया था इसमें काफ़ी हम सुनाई देती है, मतलब क्वालिटी साउंड की बिल्कुल बेकार होती है, इसमें अच्छी साउंड नहीं मिलती। तो आप अच्छा सा जो हमारे जो अलग से मॉड्यूल अवेलेबल होते हैं बाज़ार में, तो आप उनको लगाइए, उससे अच्छी क्वालिटी हमको साउंड की मिलेगी। और दूसरा बात, यदि आप जैसे कि आईसी आपको नहीं मिल रहा है या आईसी आपके पास अवेलेबल नहीं है, तो आप कीजिए कि जो आप साउंड प्लेट लगाएंगे उससे पहले कि आप यहाँ पर आपको साउंड नहीं मिल रहा, तो एक बार जैसे हमने ट्राई किया, इसको आईसी को रिमूव कर दिया यहाँ से गन की मदद से, उसके बाद ही ऑडियो चेक कर, क्योंकि यदि आईसी ख़राब हो जाता है तो ये ऑडियो जो हमारी इसकी मेन आईसी की ऑडियो इनपुट होती है साउंड आईसी पर, उसको भी साथ में ड्रॉप कर देता है। जैसे हम इस वीडियो में आपने सबको देख लिया होगा, इसीलिए ऑडियो यहाँ पर नहीं मिल रही थी और ना ही एक्स्ट्रा प्लेट काम कर रही थी। उन्होंने यहाँ से साउंड छोड़कर इनपुट कहीं और से ले लिए जहाँ से साउंड कंट्रोल नहीं करेगी, साथ में जो मेन आईसी की ऑडियो वो नहीं मिल पाई, जिसकी वजह से उन्होंने पेन ड्राइव की आवाज़ उनको नहीं मिल पाई और हमारे पास इस फॉल्ट में हमारे पास उन्होंने भेजा है। तो देखिए यदि आईसी आप अपने ओपन नहीं किया तो आपको साउंड यहाँ से नहीं मिलेगी, और इसका आईसी को ओपन करके यहाँ पर इस साउंड को ले सकते हैं। यदि आप एक्स्ट्रा प्लेट भी लगाएंगे तब भी वॉल्यूम कंट्रोल करेगा, पेन ड्राइव की आवाज़ भी आपको अच्छे से मिलेगी। तो दोस्तों यही था हमारा आज का वीडियो, आशा करता है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, इससे हमको काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और इसी तरह वीडियो आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।